मान लो, सुनियो, तुम झूठे किस्से कहानियों के ऊपर पड़े हुए हो, उसके ऊपर ईमान लाया हुआ है, लेकिन सही हदीस तुम्हारे सामने पढ़ता हूं, नहीं मानते। 18 जिलहज को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली की विलायत का ऐलान किया। यह ईद का दिन है, खुशी का दिन है, मनाओ। कुछ लोग ये कहते हैं नहीं जनाब, इसमें तो शिया लोग खुशी मनाते हैं, हम क्यों खुशी मनाएं, ईद तो उनका लफ्ज है। हमने हर चीज को फिर कवारियत बना दी, हर चीज को। और जो चीज अहलुल बैत अलैहिस्सलाम के साथ जुड़ जाए, अली के साथ जुड़ जाए, उसमें तो हम बिल्कुल खौफ महसूस करते नहीं, इसके करीब भी नहीं जाते। खतीब बगदादी ने अपनी तारीख के अंदर जिल्द नंबर 9 सफ़हा नंबर 222 के अंदर रिवायत नकल की है कि सबसे पहले मुबारकबाद हजरत उमर ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को, ए अली मुबारक हो, मुबारक हो, आप मेरे मौला हो गए और हर मोमिन के मौला है।